Good morning, students. I am Ashutosh, and you are welcome to my online English classes. बच्चों, आज हम LSRW ऑफ इंग्लिश के जानेंगे 33 पार्ट 32 पार्ट्स हमने किए कंप्लीट, और आज जानते हैं साउंड ऑफ ANG, जिसको पढ़ा जाता है एंग की तरह। ANG को पढ़ा जाता है एंग, उसकी आवाज़ आती है। तो चलिए जानते हैं ANG लगे हुए, एंग लगे हुए राइमिंग वर्ड्स, उनको पढ़ने का तरीका, उनसे आने वाली साउंड और उनके मीनिंग्स। तो चलिए सीखते हैं। सबसे पहला है आपका BANG, दैट इज़ बैंग। BANG, बैंग। बैंग मीन्स जब कोई धमाका होता है। आपने तो पढ़ा होगा साइंस में कि इस दुनिया की शुरुआत, इस ब्रह्मांड की शुरुआत जो है, विश्व की शुरुआत एक धमाके के साथ शुरू हुई थी, जिसका नाम दिया जाता है बिग बैंग। ये एक थ्योरी है, ये एक साइंटिस्ट का कहना है, कुछ साइंटिस्ट का मानना है। बहुत सारे लोग इसको नहीं मानते हैं, बट बिग बैंग, बड़ा धमाका। तो बैंग मीन्स धमाका होता है। ओके, SANG, इसको पढ़ेंगे सैंग। सिंग का ये पास्ट है, सिंग का सैंग होता है। सैंग मीन्स गाया। ही सैंग अ सॉन्ग, उसने एक गीत गाया। ठीक है, आगे चलते हैं। RANG, इसको पढ़ेंगे रैंग। रैंग मीन्स वो रिंग, मतलब बजना, और रैंग मीन्स बजाया या बजाई। ही रैंग द बेल, उसने घंटी बजाई। तो ये हो गया रैंग। आगे है GANG, इसको पढ़ेंगे गैंग। गैंग मीन्स गिरोह। नहीं समझे? कुछ लोगों का समूह, वो हो गया गैंग। जैसे कुछ बच्चे या कुछ लोग एक व्हाट्सएप ग्रुप में हैं, तो व्हाट्सएप ग्रुप को क्या बोलेंगे? गैंग भी बोल सकते हैं। ठीक है, दरअसल गैंग शब्द जो इंग्लिश का है, इसको हम लोग अपने बोलचाल की भाषा में गैंग बुरे अर्थों में लेते हैं कि वो बदमाशों का गैंग है, वो शराबियों का गैंग है ना। लेकिन गैंग मीन्स होता है गिरोह या समूह। ओके, आगे है HANG, इसको पढ़ेंगे हैंग। आप देखें सब में एंग की आवाज़ आती है। हैंग मीन्स लटकना या लटकाना, है ना, लटकना या लटकाना। तो ये हो गया हैंग। आगे है टैंग, TANG, टैंग। जैसे टंग होती है ना, टंग मीन्स जीभ होती है, उसी तरह टैंग होता है। टैंग मीन्स होता है कुछ ऐसा स्वाद जो कड़वा हो, जो तीखा हो, जो खूब खट्टी हो, उसको टैंग बोलेंगे। तो कड़वे स्वाद को, तीखे स्वाद को, खटास को टैंग बोल सकते हैं। ठीक है, आगे है प्रैंग। इसको देखो, ऐसे लिखेंगे प्रैंग मीन्स होता है छेड़छाड़ करना किसी चीज़ से। जो चीज़ नहीं है वहाँ पे, उसको उसके साथ जो है कुछ उसमें उलटफेर करना, वो प्रैंग कहलाती है। ठीक है, हाँ। और उसके बाद है आपका PANG, उसको बोलेंगे हम लोग पैंग। पैंग मीन्स दर्द, पैंग मीन्स पीड़ा, पैंग मीन्स वेदना, पैंग मीन्स व्यथा, पैंग मीन्स कष्ट,
पैंग मीन्स संताप, जो भी हिंदी में आपको बोलना हो, दुख है ना, कष्ट, ट्रबल, डिस्ट्रेस, पैन, तो उसी से पैंग हुआ है। ठीक है, तो ये थे हर्ट जिसको बोल सकते हैं। तो ये थे ANG लगे हुए राइमिंग वर्ड्स, उनको पढ़ने का तरीका और उनके मीनिंग्स। उम्मीद है बच्चों आपने सीखा होगा एंग, ANG एंग लगे हुए शब्दों को। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली कक्षा की अगली वीडियो में कुछ नए साउंड के साथ। सी यू एंड थैंक यू।